तो ये है रोहन खोल का खूबसूरत जंगल। अबे झरना तो ये सामने में है, झरना तेरे सामने में है। हम लोग यहीं पे तो आते थे नहाने के लिए। अबे दे यही पानी है उसका पूरा, जो पानी अभी बंद है। 10 दिन के बाद यही देखना गाइस। सब लोग को शुरू से लोकेशन इस वजह से बता रहे ताकि आप लोग यहाँ पे आओ। अब ये देखो ऊपर से होता है बारिश, ऊपर से निकलता है पानी पूरा। थोड़ा ट्रैकिंग कर लेते हैं। तो डर लग रहा है यार मेरे को कैसे। तो अब ये यहीं से होता है वो।